पाकिस्तान में हर साल 6 लाख से ज्यादा अफराद टीबी जैसी मूजी मर्ज का शिकार हो जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको टीबी की 3 अहम खतरनाक अलामात के बारे में बताऊंगा जिन्हें नजरअंदाज करने से आप अपनी या किसी अजीज की जिंदगी को खतरे में डाल सकते हैं। नंबर 1, 2 हफ्ते से जायद मुसलसल खांसी। अगर आपको 2 हफ्ते या इससे जायद मुसलसल खांसी और इसके साथ बलगम या खून आता है तो आपको टीबी का टेस्ट लाजमी करवाना चाहिए। नंबर 2, वजन में कमी और भूख का नुमाया तौर पर कम हो जाना। नंबर 3, शाम या रात के वक्त तेज बुखार या पसीना आना। आपको रोजाना शाम को बुखार होता है और आप पसीने से शराबूर हो जाते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी अलामत है तो किसी करीबी सरकारी सेंटर से टीबी का मुफ्त टेस्ट करवाएं। शुक्रिया।